हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो देखिए, हाउ विल इलेक्शन बायकॉट बाय द बीएनपी अफेक्ट बांग्लादेश? तो बांग्लादेश इंडिया का नेबर है जो पहले ईस्ट पाकिस्तान था। तो चलिए देखते हैं क्या है। ऑन अक्टूबर 28 ड्यूरिंग अ रैली ऑर्गेनाइज बाय द बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी बीएनपी, द चीफ अपोजिशन पार्टी ऑफ द बांग्लादेश, अ फाइट ब्रोक आउट बिटवीन द बीएनपी कैडर एंड द लॉ इन्फोर्समेंट ऑफिशियल विच लेड टू द डेथ ऑफ पुलिसमैन एंड द एंड इंसिडेंट ऑफ आर्सन। द गवर्नमेंट ऑफ द प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना रिस्पॉन्डेड बाय जेलिंग मोस्ट ऑफ द टॉप अपोजिशन लीडर्स ऑफ बीएनपी, इंक्लूडिंग सेक्रेटरी जनरल मिर्जा फखरुल इस्लाम आलमगीर। दिस कन्फ्रंटेशन केम इन द बैकड्रॉप ऑफ द लॉन्ग पेंडिंग डिमांड ऑफ द बीएनपी टू होल्ड इलेक्शन अंडर द केयर टेकर गवर्नमेंट। इट हैज़ रिफ्यूज टू पार्टिसिपेट इन एनी अदर इलेक्शन, इवन एज द इलेक्शन कमीशन ऑफ बांग्लादेश अनाउंस द पोल डेट ऑफ फॉर जनवरी 7। वाई इज़ बीएनपी बॉयकॉटिंग द इलेक्शन? बीएनपी क्यों बॉयकॉट कर रहा है? द बीएनपी लीडर्स हैव मेंटेन दैट दे विल नॉट पार्टिसिपेट इन इलेक्शन ऑफ जनवरी 7 एज दे डू नॉट फील द इलेक्शंस विल बी फ्री एंड फेयर अंडर द अवामी लीग गवर्नमेंट। हाउएवर, द पार्टी डिड नॉट क्लेरिफाई हाउ दे होप दिस स्ट्रेटजी ऑफ बॉयकॉट वुड हेल्प देम इन अटेनिंग देयर गोल ऑफ कैप्चरिंग पॉलिटिकल पावर इन बांग्लादेश। The party has been out of power since it was defeated in 2009 election and consider it boycott of election as a form of protest which may delimitize the election of January 7. While the BNP has a major street presence in Bangladesh with active units in all the districts and subdivision of the country, it is just one of the 14 parties that are boycotting the election while 26 others are participating. Prime Minister Sheikh Hasina has been claiming that the poll will be legitimate as a lot of other political parties including Jatiyo Party Monju are expected to participate in the election. Critics have pointed out that apart from the Awami League, most of the parties in the fray are small, indicating that they would not be in position to throw a challenge to the ruling Awami League. Much will depend on PM Hasina's personal commitment to ensuring democratic participation even if the election is held without the BNP. Will the election be free and fair? Kya election free and fair hoga? The Sheikh Hasina government has welcomed international observers to come and observe the election process for themselves. Foreign Secretary Masood bin Momen visited Delhi to interact with the foreign diplomats and invited them to present on the ground of Bangladesh to witness the election, assuring that the government of Sheikh Hasina remain committed to conducting a free and fair election. However, an election without BNP cannot be described as a real contest, as this would be repeat of 2014 election when BNP did not participate. BNP has been demanding polls under the caretaker government, but the Awami League has stated that the law does not permit the kind of arrangement. The US and the European Union, among others, have been increasing pressure on Bangladesh to hold a free and transparent election. This was opposed by Russia and China, who have said that the US is trying to meddle in the democratic process of another country. While India has maintained silence, it has indirectly conveyed it prefers the affair of Bangladesh to be left to its own people. How is BNP less election expected to affect Bangladesh? Agar BNP nahi hoga election mein to kya affect hoga? Over the past 15 years, BNP's top leader Tariq Rahman have been based out of the country. The party has been led by leaders like Alamgir, Amir, Khusro Mohammad Chaudhary and other members of the standing committee. However, overall, the party has been ceding space to the Islamist hardline when it comes to street presence. Its agitation have been taken over by Islamist hardliners like Jamaat-e-Islami and Islam-e Chhatra Shibir. There is fear that in the absence of BNP, the Islamist group of Bangladesh may step up to fill the void left by the party. Will there be violence? Kya violence hoga? The government of Sheikh Hasina has been largely successful in maintaining peace and stability in Bangladesh so far. Some commentators like Daily Star of the Dhaka has predicted that the election is all but doomed. But this is unlikely to trigger violence between the cadre of the two sides. This is, however, a danger violence of Islamist organization if things spiral out of control. तो देखिए, इसमें हमारे लिए ध्यान रखने की क्या चीज़ है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
सबसे पहले, जस्ट अ सेकेंड, सबसे पहले डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी में इलेक्शन होता है जो आपका फ्री एंड फेयर, ठीक है। फ्री मतलब कोई आपको इलेक्ट करने के लिए पैसा नहीं देना है, वोट करना है। फेयर मतलब आपका बिल्कुल सही से, आप जिसको चुन रहे हैं वही पार्टी आ रही है, ठीक है। ये चीज़ एक डेमोक्रेसी का बिगेस्ट पिलर है ये, ठीक है। एक डेमोक्रेसी का बिगेस्ट पिलर है इलेक्शन, फेयर इलेक्शन। उसके बाद से इलेक्शन मल्टी पार्टीज होंगी, आप रेस में फर्स्ट आ गए, पर आप अकेले दौड़ रहे थे, आप फर्स्ट आ गए तो क्या खुशी। दो लोग दौड़ रहे थे, आप फर्स्ट आ गए, ठीक है, थोड़ी खुशी। पूरी 10-20 लोग दौड़ रहे थे, आप फर्स्ट आए, तब होगा ना कि भाई आपने लोगों को हराया। और सेम चीज़ इलेक्शन में, आप ही पार्टी थे, लोगों ने चूज़ कर लिया, क्या अच्छा हो गया, लोगों के पास ऑप्शन नहीं था। दो लोग थे तो ठीक है, खराब कम खराब में से आपको चूज़ कर लिया। अब बहुत सारी पार्टीज है, कोई अच्छी, किसी के कुछ स्ट्रेंथ पर चूज़ आप हो रहे हो, तो पता चल रहा है कि आप कुछ ऐसा काम कर रहे हो कि पीपल आर चूजिंग यू ओवर अदर्स। तो ये चीज़ साफ यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। सेम चीज़ बांग्लादेश में हो रहा है, जो BNP है, पुरानी पार्टी है, वो अभी नहीं कर रही है, और एक आपकी नहीं लड़ने को बोल रही है। वो कह रही है पहले केयर टेकर गवर्नमेंट में करवाओगे तभी हम करेंगे। वो पिछले साल 2014 में भी उन्होंने 2014-19 में भी उन्होंने नहीं लड़ा था, तो वो बस बोल रहा है कि हम बॉयकॉट करेंगे, ठीक है। पार्टी पावर में नहीं आई, 2009 में वो डिफीट हुई थी, ठीक है। उसके बाद से आप देखिए बाकी बहुत सारी छोटी पार्टीज हैं, पर वो इतनी बड़ी नहीं है जो टक्कर दे सके आपकी अवामी लीग को, शेख हसीना वाली को, तो वो सारे छोटे हो गए। तो क्रिटिक कह रहे हैं कि वो तो बहुत छोटे हैं, तो उनसे तो कोई मतलब ही नहीं हो रहा है। ऐसा क्या इलेक्शन फ्री एंड फेयर होगा? हाँ, फ्री एंड फेयर तो होना चाहिए। शेख हसीना ने फॉरेन डेलीगेट्स को बुलाया है, बोला है कि आप आइए देखिए कैसा हमारे यहाँ फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो रहा है। और उसके बाद से यूएस और यूरोपियन यूनियन जो है, ये साफ बोल रहे हैं कि आप यहाँ पे फ्री फेयर इलेक्शन करवाइए। BNP एक्सपेक्टेड क्या है, लेस एक्सपेक्टेशंस है बांग्लादेश से, BNP लेस एक्सपेक्टेशंस क्या है भाई? जब एक ही पार्टी लड़ेगी तो यहाँ पे जो मैंने आप लोगों को समझाया वही हिसाब है। क्या वायलेंस होगा? अभी तो ऐसा नहीं है कि वायलेंस होगा, अभी तक तो बांग्लादेश में स्टेबिलिटी है। तो इतना ही था इस आर्टिकल में, ये हमने देख लिया। BNP लेस इलेक्शन क्या होगा, तो वो मतलब कोई इलेक्शन की तरह रहेगा नहीं। US यूरोपियन यूनियन मना कर रहे हैं कि मतलब बोल रहे हैं कि ट्रांसपेरेंट रखो और फ्री रखो और अच्छे से करो। चाइना रशिया बोल रहे हैं, जब या अगर USA बोल रहा है तो चाइना रशिया तो बी बोलेंगे। तो इन्होंने बोला आप क्यों दूसरों के ऊपर फोर्स कर रहे हो। इंडिया का क्या स्टांस है? इंडिया चुप हो बैठा है, साइलेंस है, बोल रहा है वो उनके लोगों के ऊपर करने दो, तो उनके लोग डिसाइड करें उनको क्या चाहिए। तो ये भी सही है, इंडिया का स्टांस सही है बिल्कुल। तो थैंक यू गाइज, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स।